अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो दोस्तों ये है 12 वोल्ट पे 220 वोल्ट पैदा करने वाला कन्वेंटर जो कि 200 वाट का है। तो इस पे हम 2 से 3-4 तक 220 वोल्ट पे चलने वाले एलईडी चला सकते हैं या मोबाइल वगैरह चार्ज कर सकते हैं किसी भी 12 वोल्ट बैटरी पर। तो दोस्तों ये अभी हम चेक कर रहे हैं, ये चल नहीं रहा था तो मैंने इसको खोला, चेक किया तो इसका एक कनेक्शन बस्ट हो गया था और इसमें जो डायोड लगे होते हैं वो डायोड भी एक जो है ना, ये मैं अभी आपको निकाल के दिखाता हूँ। ये डायोड भी ब्लास्ट हो गया है, यानी कि ये डीसी 12 वोल्ट पे किसी ने इसका कनेक्शन शायद उल्टा लगाया होगा जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हुआ है। तो हमने इसको जब खोल के मैंने चेक किया तो ये डायोड ब्लास्ट था। तो मैं मज़ीद इसकी सर्किट की और सर्चिंग करके इसको चेक करता हूँ कि किस में कोई और नुकसान तो नहीं हुआ है। तो इसको चेक करने के बाद हम इसको अच्छे तरीके से बनाएंगे। तो दोस्तों ये मज़ीद में डायोड वगैरह जो भी ट्रांजिस्टर पीसी लगे हुए हैं वो मैं इसी के चेक कर रहा हूँ मल्टीमीटर पे। तो इस सर्किट को मुकम्मल चार्ज करने के बाद हम इसको रिपेयर करेंगे और हम इसको चला के भी देखेंगे। तो दोस्तों मैंने इसका जायज़ा लिया, इसमें और कोई नुकसान नहीं है, सिर्फ ये डायोड जो ब्लास्ट है ये ही ब्लास्ट हो गया है। तो अभी हम ये डायोड चेंज करते हैं। जो डायोड चेंज करने के बाद हम इसको मज़ीद अपने काम को आगे बढ़ाएंगे। तो ये एक इसका कैपेसिटर भी फुल गया है तो मैं ये इसका कैपेसिटर भी चेंज कर रहा हूँ। तो दोस्तों अभी हम करते हैं इसको चेक। तो जैसा कि आपने देखा इसका इंडिकेटर सिग्नल चल रहा है। तो मज़ीद में इस पर आपको लोड भी चला के दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं इस पर लोड भी चल रहा है। तो अभी हम करते हैं इसको फिट करने के बाद मज़ीद में आपको चेक करके दिखाऊंगा। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें ताकि हमारी और आने वाली वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो ये आप देख सकते हैं, ये मैं फाइनली आपको यहाँ पे लोड चला के दिखा रहा हूँ। तो